मिस्टर अजहर जी, कहाँ पे है मिस्टर अजहर जी? आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। पिक अप द कॉल। मिस्टर अजहर जी, आप प्लीज़ 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी कॉल को रिसीव कर लीजिए। जहाँ पे हो मिस्टर अजहर जी, जल्दी समय निकालिए और बात करिए। आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। आपका बहन बहुत दिल से आपको कॉल करें। अजहर जी, आप जल्दी बहन से बात करें, आपको कॉल कट जाएगा। प्लीज़ अजहर जी, आप जल्दी बात 1 मिनट से करिए।